سانح مستونگ اور سانح مستونگ کی وجہ سے آج ہر آنکھ جو ہے وہ اشکبار ہے ایک بہت بڑا سانحہ اے پی ایس اٹیک کے بعد یہ ڈیڈلیسٹ ایور اٹیک تھا پاکستان کے اندر اور اس میں ہم نے دیکھا کہ تقریباً 129 افراد شہید ہوئے اور 150 سے زیادہ زخمی ہوئے ہیں اور پچھلے تقریباً 7 دنوں میں 4 دھماکے ہو چکے ہیں اور 2 امیدواروں سمیت اب تک 150 سے زائد افراد شہید ہوئے ہیں تو ویوز آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کی جو پری پول یہ الیکشن کیمپین ہے اس کے اندر وائلنس کس حد تک بڑھ چکا ہے اور ہم نے یہ دیکھا کہ 3 جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جمعیت علماء اسلام عوامی نیشنل پارٹی بلوچستان عوامی پارٹی ان تینوں کے جو رہنما ہیں ان کو اٹیک کیا گیا تو بہت حد تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ تھریٹ ہیں انسرٹینٹیز ہیں غیر یقینی کی کیفیت ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے وہ پرامن ہو سکیں گے یا نہیں اور جو انتخابی سرگرمیاں ہیں اس میں لیول پلینگ فیلڈ تمام کینڈیڈیٹس کو ملے گی یا نہیں اور تقریباً اسی طرح کا ماحول ہے یہ جو 2013 کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ اے این پی کی جماعتوں کے اوپر اور اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے اوپر اٹیک کیا جا رہا تھا متحدہ قومی موومنٹ پر اٹیک کیا جا رہا تھا تو ویوز آج ہم اس حوالے سے بات کریں گے سانح مستونگ اور اس کے اندر نواب زادہ سراج دورانی صاحب سراج خان رسانی صاحب جلسہ گاہ جب پہنچے اور یہ علاقہ ہے مستونگ تقریباً 60 کلومیٹر دور کوئٹہ سے درنگڑ کے مقام پر یہ خودکش حملہ ہوا اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چاروں طرف جو لاشیں ہیں وہی بکھری نظر آئیں انسانی اعضاء بکھرے ہوئے نظر آئے جس کو ہم دکھا نہیں سکتے اسکرین پر لیکن یہ المناک جو داستانیں ہیں یہ سانحہ پیچھے چھوڑ گیا ہے اس سے ہم نے کیا سیکھنا ہے اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے جو اس سے پہلے ہم نے نہیں کیا بہت سارے سانحات ہو چکے ہیں دہشت گردی کی یہ نئی لہر یہ کیا لیسن دے رہی ہے اور کیا چیزیں ہمیں اس سے ڈرا کرنی چاہیے جو ہم نے پہلے نہیں کی اور اس کے کتنے خطرناک نتائج جو ہے وہ پاکستان کے الیکشن پر پڑیں گے پاکستان کے سیاسی نظام پر پڑتے نظر آئیں گے اس حوالے سے ہم بات کریں گے ویری ریسپیکٹیبل آغا مسعود صاحب محقق ہیں مصنف ہیں سینئر تجزیہ کار ہیں سر السلام علیکم بہت شکریہ سر تھینک یو ویری مچ جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سفیر ہیں سر السلام علیکم پی ٹی آئی کو بھی جوائن کر چکے ہیں آپ کا بہت شکریہ آپ کا بھی موقف لیں گے سر سب سے پہلے مجھے اس حوالے سے بتائیں یہ جو سانحہ ہے اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نگراں وزیراعظم صاحب نے کل سوگ کا بھی اعلان کیا ہے اور کرنا بھی چاہیے تھا لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جو دہشت گردی کا جو چنھ ہے وہ ایک دفعہ پھر بوتل سے باہر آ چکا ہے یا آپ ابھی سمجھتے ہیں کہ ابھی یہ چنھ باہر آنا باقی ہے اتنی لاشیں بکھر گئیں اتنی لوگ مر گئے شہید ہو گئے سینکڑوں خاندان اجڑ گئے وہ پتہ نہیں دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو پائیں گے یا نہیں یہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہے پاکستان کے لیے دیکھیں بوتل میں جن کو آپ بند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ جن بار بار بوتل سے نکل کے باہر آ جاتا ہے اور اس کے مضمرات ہیں دیکھیں دنیا 21ویں صدی میں ہے ہم اس وقت اور ہم 19ویں صدی کے لحاظ سے اپنے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس سے میری مراد یہ ہے کہ جب ہم نے ایک چیز کا تعین کر لیا کہ ہم دہشت گردی کے معاملات کو 20 نکاتی جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کے تحت ایک مربوط اور مضبوط نظام بنا کر جس میں کوارڈینیشن بھی ہوگی جس میں کہ ریڈیکلائزیشن پہ بھی کام ہوگا جس میں کہ کمیونیکیشن کو ختم کرنا دہشت گردوں کے کمیونیکیشن کو ختم کرنے کا بھی کام ہوگا جس میں فائنانشیل لنکس کو کاٹنے کا بھی کام ہوگا جس میں پبلیکیشن پر بھی پابندی ہوگی مطلب پورے میں پوری گنوا سکتا ہوں آپ کے 20 کے 20 پوائنٹ لیکن اس میں سے تو چند پوائنٹس پہ 2-3 پوائنٹس پہ جو ضرب العضب پہ جو آرمی کے حوالے آپ نے کیا تھا اس پہ کام ہو گیا باقی معاملات پر ستم ظریفی ہے کہ کوئی پوچھنے والا ہی نہیں کہ بھائی آپ نے یہ حکومت چلائی ہے اتنے ادارے اس میں انوالو ہیں نیشنل ایکشن پلان کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اگر نیکٹا فال نہیں ہوئی تو اس پہ تو میں کہتا ہوں ایک اور کمیشن کو بننا چاہیے اور ایک ہفتے کا ٹائم دینا چاہیے سوو موٹو میں سپریم کورٹ کو اور یہ آئیڈینٹیفائی کب تک ہم یہ جانوں کا نذرانہ دیتے رہیں گے کب تک ہم یہ 130 اور 135 افراد کو سر یہی فنڈامنٹل کوسچن ہے جو عام بندے کے ذہن میں ہے اس کی زبان پر ہے سر مجھے بتائیں یہ جو سانح مستونگ ہوا ہے یہاں پر
जो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन है वो किसके पास है, वहाँ पर एजेंसीज का क्या रोल है, वहाँ पर इदारों का क्या रोल है, सवाल तो फिर उठेंगे ना सर। पॉइंट ये है कि आप ये मुकम्मल तौर पर जिम्मेदारी सिविल लीडरशिप पर नहीं डाल सकते, इसमें बाकी भी जिम्मेदार हैं। अगर 20 नुकाती एजेंडे पर जो नेशनल एक्शन प्लान का था उस पर अमल नहीं हुआ तो वो कलेक्टिव विजन था हमारी सिविल और मिलिट्री लीडरशिप का, तो जिम्मेदारी तो सब पर आए थे। यही मैंने आपसे भी कहा, और जब तक इसको हम आइडेंटिफाई नहीं करेंगे ये बतदरीज हो रहा है, बार बार हो रहा है और बार बार होता रहेगा। ये मैंने अपने 3 दिन पहले ट्वीट में भी, ये मस्तूंग वाक्य से पहले मैंने इसका जिक्र किया अपने ट्वीट में, ऐसा होता रहा। हाउ डू यू से दिस, ये कितना बड़ा सेटबैक है और जिम्मेदार इसका कौन है? देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि वो जो सोगवार खानदान है हम उनके साथ हैं, और यह है कि उनकी मगफरत के लिए हम दुआएं कर रहे हैं, क्योंकि ये आप सही फरमा रहे हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख का इलेक्शन के दौरान सबसे बड़ा वाकया है। देखिए, बाबर याकूब बाबर साहब इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं। उन्होंने तकरीबन 2 हफ्ते पहले मुसलसल ये कहा था कि इलेक्शन के दौरान जो हैं बहुत बड़े, मतलब ये कि दहशतगर्दी के वाकयात होने वाले हैं, और उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म साहब से भी दरख्वास्त की थी, और उन्होंने कहा था कि मैं इन कैमरा जो है मीटिंग करने को तैयार हूँ, और मैं आइडेंटिफाई करूँगा कि कौन कौन से इदारे हैं, यानी कौन कौन से ऐसे दहशतगर्द हैं और या उनका नेटवर्क है कि जो ये धमाके कराएगा। लेकिन उनकी बात को नहीं सुना गया। फिर हमने कुछ कॉलम लिखे कि वायलेंस बिफोर इलेक्शंस। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ आपसे कि जब इतने ज़िम्मेदार आदमी, इलेक्शन कमीशन का सेक्रेटरी जब ये बात कर रहा है कि मैं इन कैमरा ब्रीफिंग देने को तैयार हूँ, तो फिर जिम्मेदारी किस पे? जो आपका सवाल है तो इसका मतलब ये है कि लोगों को जिम्मेदार वही लोग हैं कि जो हुकूमत कर रहे हैं, हुकूमत जो कर रहे हैं उन्हीं जिम्मेदार हैं। देखिए, मस्तूं का इलाका ऐसा है कि जहाँ पर अक्सर टेररिस्ट होते हैं, और वहाँ पर बड़े से टेररिस्ट जो है ना नेटवर्क भी मौजूद है। तो मुझे बताइए कि जब लोगों को मालूम है कि इतनी बड़ी रैली निकल रही है और ये मस्तूं का इलाका जो है इंतहाई सेंसिटिव है, तो फिर तो आपका ये जुमला मैं बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ कि वहाँ पर FC भी है, वहाँ पर जनाब लेवीज भी हैं, ये क्या कर रहे थे? मतलब ये कि, और फिर दूसरी बात यह कि प्राइवेट गार्ड भी थे, यानी रईसानी साहब के सर, लश्कर रईसानी साहब ने कहा कि उनको थ्रेट्स थे। इसके अलावा सिराज साहब का जो बेटा है वो सर 2011 में शहीद हो चुका है, और जुलाई में ही हुआ था, जुलाई 2011 में, और आज जुलाई 2018 में वो खुद बेचारे शहीद हो गए, खानदानपुर और जड़ गया। तो सर पॉइंट ये है कि जिन जिन उम्मीदवारों को इस तरह के थ्रेट्स थे या इससे पहले थ्रेट्स मिल चुके हैं, क्या उनको हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते? देखिए, मैं यही तो आपसे कर रहा हूँ कि देखिए, जब इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी की बात पर दरखोरे इतना नहीं समझा गया, तो आप मुझे बताइए कि जो ये जो वाकया हुआ है, और जिसके जैसा कि आपने बिल्कुल सही फरमाया, हर अखबार नवीस को मालूम है कि लोगों को थ्रेट थे, जब थ्रेट थे तो फिर मतलब एक्शन क्यों नहीं लिया? हमारे मुल्क में सबसे बड़ा मसला ये होता है कि हम मीटिंगें करते हैं, इजलास करते हैं, इजलास करने के बाद जैसे ही बाहर निकलते हैं हम भूल जाते हैं कि हमने क्या बात की थी, हमने कौन सा पी जी करते हैं सर। तो जी हाँ, मैं इस बात को आगे बढ़ाते हुए, क्या उन उम्मीदवारों को सिक्योरिटी देना कोई रॉकेट साइंस थी सर? और क्या ये रॉकेट साइंस है कि हमें पता चले कि जी किन उम्मीदवारों को थ्रेट्स हैं? नेक्टा क्या काम कर रहा है सर? नेक्टा का ये काम है कि वो आइडेंटिफाई करे, वो मालूमात जो इन्फॉर्मेशन है वो डिसेमिनेट करे, तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ एक कनेक्शन क्रिएट करे, और उस पर पीरियोडिकल जो है वो रिव्यूज भी करे, और उसको इम्प्लीमेंट भी करे, कमेटियां भी बनाए, तमाम सूबों वफाक को मिलकर लेकर चले, एजेंसियां उसके अंडर है, नेक्टा क्या काम कर रहा है? इसी पर मैं इशारा पहले जो मैं गुफ्तगू की यही कर रहा था, और आगा साहब की बात से मैं मज़ीद उसको आगे बढ़ाते हुए मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये सवाल जो आप कर रहे हैं ये कुछ नहीं तो 5-8 हज़ार मरतबा मुख्तलिफ टीवी चैनल से मुख्तलिफ एंकर्स ये सवाल कर चुके हैं, और कौम की पूरी की जहन में भी यही सवाल है कि भई ये इदारे क्या कर रहे हैं। यही मैं आपसे बयान कर रहा था कि पहली दफ़ा इस मुल्क में जितनी पोलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्होंने इतफाक करके एक 20 नुकाती प्रोग्राम बनाया। मैं यही आपसे अर्ज़ कर रहा हूं कि उसमें से 3 नुकात के अलावा किसी पे अमल नहीं हुआ। मैं यही आपको बताना चाहता हूं इस मुख्तलिफ में एग्जांपल देके कि आप जो है इंडस वाटर ट्रीटी का केस आ रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। आप रेकॉर्डिक का केस हार गए, कोई पूछने वाला नहीं। पूछो तो भाई क्यों हारे, कौन जिम्मेदार है? तो जब तक ये 70,000 अफराद को हम शहीद करवा चुके हैं, जब तक हम ये आइडेंटिफाई नहीं करेंगे कि हमारे मामलात क्या क्या हैं, हमारी दुश्वारियां और कौन तो कौन इसका जिम्मेदार है। पॉइंट ये है कि हमें तो आइडेंटिफाई कर चुका होना चाहिए था ना। एक बात तो माजी के तमाम जो दिल खराश वाकयात है वो हमारे सामने है। आज जो लश्कर रेसानी साहब है सर, उन्होंने मुतालबा किया है कि आप एक ट्रुथ एंड रिकंसिलेशन कमीशन बनाएं। तो आप समझते हैं कि इस तरह के कमीशन बनने चाहिए?
ट्रूथ ऑफ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का मैं मेंबर रहा हूँ यूनाइटेड नेशंस में। उसके मकसद टेररिस्टों के साथ ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन का मामलात कहीं ज़्यादा कामयाब नहीं हो सके हैं, फ्रीडम फाइटर्स के साथ होती हैं ये, जिसको कि लोग गलतुल आम में ब्रांड करने की कोशिश करते हैं। मेरी मिसाल है, जब मैं यूनाइटेड नेशंस में काम कर रहा था और ईस्ट टिमूर में था, तो फ्रीडम फाइटर्स के साथ हमने ट्रूथ और रिकन्सिलिएशन कमीशन बना के ये किया। टेररिस्ट जो हैं उनकी आइडियोलॉजी मुख्तलिफ है, वो आपके ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन से ये मामला रुकने वाला नहीं है। हमें इसको समझना पड़ेगा, 21वीं सदी में रह रहे हैं, कुछ तो करना है सर। देखिए, इससे पहले यही तालिबान बैठ तालिबान, आप यही पॉलिसी रियासत लेकर चलती रही। अब अगर जो लश्कर रेसानी साहब हैं, जो भाई थे इनके, वो अगर मुतालबा कर रहे हैं, सबसे पहले से मुझे बताएं आगा साहब, ये मुतालबा उनका जायज़ है? देखिए, मैं तो उनके मुतालबे को 100% सपोर्ट करता हूँ। उसकी वजह यह है कि ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन पहली मरतबा साउथ अफ्रीका में बना और 1995 में। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ट्रूथ ऑफ कमीशन से आप यकीन करें कि वहाँ पे वो लोग भी शामिल थे कि जिनको उनकी जो पॉलिटिकल पार्टी में टेररिस्ट जिनको कहा जाता था, वो भी शामिल हुए और आए सामने और उन्होंने कहा कि हमने इन लोगों को गिरफ्तार करवाया, इनको मारा। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन अगर बन जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन मैं आपसे एक सवाल करता हूं, जब इलेक्शन कमीशन का सेक्रेटरी चीख चीख के ये कह रहा है कि बहुत बड़ा वायलेंस होने वाला है और मैं इन कैमरा ब्रीफिंग देने को तैयार हूं, तो मुझे बताइए निगरान वजीर आजम जो अपने आप को जो चीफ जस्टिस भी रहे हैं, आप मुझे बताइए क्या कर रहे थे? देखिए, ये कोई मामूली वाकया नहीं है। अभी थोड़ी देर पहले, 2 घंटे पहले, शहबाज शरीफ ने अपनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि जो मस्तूंग में वाकया हुआ है या खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है, इसके पीछे भारत का हाथ है। ये उन्होंने कहा अभी 2 घंटे पहले। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगर भारत इतना एक्टिव है, हम भी जानते हैं कि भारत के रॉक एजेंट मतलब हर जगह मौजूद हैं और वो ये काम करेंगे, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करेंगे, पाकिस्तान की इकोनॉमी को मजीद तबाह करने की कोशिश करेंगे। लेकिन सवाल में देखिए आदिल जिलानी साहब, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, अगर आप ये कहें कि मेरे कुछ मामला ठीक नहीं है, इसको ठीक करना चाहिए, तो मैनेजमेंट ठीक करेगी ना। तो मुझे ये बताइए कि जब याकूब बाबर साहब मुस्तकिल कह रहे हैं कि भाई ये होने वाला है और कॉलम नवीस लिख रहे हैं कि इस वक्त इलेक्शन जो है पीसफुल नहीं होंगे, सियासी फ़िज़ा में नफरतें हैं, सियासी फ़िज़ा के अंदर कशीदगी है, तनाव है, तो इसको कैसे कैसे दूर किया जाए? सर, इसका मकसद क्या था मुझे बताएं? आप दोस्त कह रहे हैं कि सब ने इस हवाले से अपने खदशात का इजहार किया था, आप जैसे जो मोहतरम एनालिस्ट हैं, दूसरे सहाफ़ी हैं, जो तजिया कार हैं, उन्होंने इस हवाले से बात की थी कि जिस तरह का माहौल बन रहा है शायद ये पीसफुल इलेक्शन ना हो सकें। और अकरम दुरानी साहब पर, साबिक वजीर आला रहे हैं सर, उन पर अटैक हुआ, अल्लाह ने उनको बचाया, उससे पहले बहुत सारे अटैक हो चुके हैं, 2 उम्मीदवार सर शहीद हो गए, हारून बलोर साहब चले गए, उससे पहले उनके बेटे चले गए। तो सर पॉइंट ये है कि ये बात कहाँ पर जाकर रुकेगी? इस हवाले से मैं बात करता हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं करीम अहमद ख्वाजा साहब, साबिक सेनेटर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आम रहनुमा हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने का। सर आप इस साने को कैसे देखते हैं? बड़ा दिल खराश सानिया, सब ने मुजम्मत की, सियासतदानों ने, पाकिस्तान की अफवाज ने, इसके अलावा दूसरे तमाम इदारों ने भी। आप इसको कैसे देखते हैं कि आज जो आम शहरी है सर, जो बलूचिस्तान के अंदर है, जो पेशावर के अंदर है, वो जो अनसर्टेन है, गैर यकीनी की सूरत हाल है, तो उसको जवाब देने के लिए हमारे सियासतदान के पास, हमारे इदारों के पास क्या है? सबसे पहले तो ये जो सानिया हुआ है मस्तूम का, और कल जो है में भी हुआ है, और उससे पहले पिशावर में हुआ है, राउंड अबाउट अगर देखा जाए तो मोर देन 150-155 के लोग इन 3 सानियों में शहीद हुए। तो एक डिस्टॉर्शन है सर, मैं आपको दोबारा लेता हूँ लाइन पर, मैं दोबारा लेता हूँ सेनेटर साहब, इस हवाले से बात करेंगे क्योंकि बड़ा अहम वाकया है और हमें माजी में इससे पहले जितने सानियात हुए हैं, लॉयर्स 70 लॉयर्स जो हैं वो शहीद हुए थे अभी कुछ अर्सा पहले की बात है, और इस हवाले से जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपनी जो फाइंडिंग्स हैं वो दी थी, और उस पर अगर अमल दरामद होता तो बहुत हद तक हमें कुछ चेंजेस नज़र आ चुकी होती, बट अनफॉर्चुनेटली उनकी फाइंडिंग्स पर उस तरह अमल नहीं किया गया
جیسے کہ عمل کیا جانا چاہیے تھا. جی جی میں جیسے آپ کی خدمت پر عرض کر رہا ہوں کہ نگر ہار اور نورستان کے قریب داعش بیٹھ گیا ہے نا. ابھی کوئی تین دن پہلے اسلام آباد کے اندر باقاعدہ ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں ایران روس اور پاکستان نے شرکت کی ہے اور داعش کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کو اوپر غور کیا گیا. دیکھیے داعش کیا ہے, داعش جو ہے وہ وہاں پر بھارت بیٹھا ہوا ہے, ان کو ٹریننگ کر رہا ہے. ان کا صرف ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان پر حملے کرائے جائیں, ان کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے. تو یہ داعش کی جو کے سلسلے میں جو میٹنگ ہوئی ہے پرسوں اسلام آباد کے اندر, یہ تین ممالک نے شرکت کی ہے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ خود افغانستان کی حکومت جو پاکستان سے مصالحت چاہتی ہے, دوستی چاہتی ہے, تو وہ داعش کو کیوں نہیں ہٹا رہی؟ اس کا مطلب یہ کہ داعش کو انٹرنیشنل کمیونٹی کی اس کو امریکہ کی حمایت حاصل ہے, اسی لیے وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور حملہ کروا رہے ہیں. تو یہ ایک طرف تو وہ پاکستان کے الیکشن کو سبوٹاج کرنا چاہتے ہیں, دوسری طرف پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, تیسری طرف یہ کہ لوگوں کا الیکشن سے جو ایمان ہے, جو ان کا یقین ہے, اسے ہٹانا چاہتے ہیں. دیکھیے یہ صورتحال جو ہے نا, یہ نگراں حکومت جو اس بات کی مینڈیٹ کرنے آئی ہے کہ وی ول مانیٹر دی الیکشن اینڈ وی ول سی دی الیکشن آر ویری ٹرانسپیرنٹ, تو یہ تو کوشچن یہیں سے شروع ہو گیا کہ پھر کیسے ٹرانسپیرنٹ ہوں گے؟ لوگ مر رہے ہیں, ان کے جو الیکشن لڑنے والے جا رہے ہیں ان کو شہید ہو رہے ہیں, تو پھر کس طریقے سے پھر کیا رہا گیا؟ پھر نیکٹا کا پھر کیا پروگرام ہے بھائی؟ جب آپ نیکٹا کا کاؤنٹر ٹیررزم کے سلسلے میں یہ سوال جو ہے نا, دیکھیے میں آج عدل جین صاحب سے بتا رہا ہوں, ہو سکتا ہے میری بات بہت سے لوگوں کو بری لگے, ہم لوگ صرف میٹنگ کرتے ہیں, میٹنگ کرنے کے بعد کپڑا جھاڑ کے کافی پی کے باہر نکل آتے ہیں, ہمیں کوئی اس سے سروکار نہیں ہے کہ اس کے امپلیمنٹیشن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. سر آپ درست کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں ملوث جو ہیں وہ ایکسٹرنل فورسز ہیں, کراچی میں بھی, بلوچستان میں بھی, دوسرے علاقوں میں بھی موجود ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان کا جو عام شہری جو شہید ہوا, جو پاکستان پاک افواج اور اس کے علاوہ پولیس اور رینجرز کے بہت سارے جوان شہید ہو چکے ہیں, یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ ہمیں جو رسپانس یونٹ بنانے تھے, ہمیں جو پولیس کو تگڑا کرنا تھا, کرمنل جسٹس سسٹم کو ٹھیک کرنا تھا کیپٹن صاحب, وہ تو ہم نے نہیں کیا. باقیوں پر تو آپ ذمہ داری فکس کر سکتے ہیں کہ جی بیرونی طاقتیں یہ سب کر رہی ہیں, لیکن پاکستان کے اندر یہ تمام ریفارمز اگر نہیں ہوئی تو اس کا ذمہ دار آپ پھر کس کو ٹھہرائیں گے؟ ذمہ دار تو ظاہر ہے جو حکومت وقت ہے وہی ہوتی ہے, لیکن اس کا ڈائیگنوس کرنا بھی بڑا ضروری ہے. اگر آپ اس کو ڈائیگنوس نہیں کریں گے, ہم اسی طرح کا ڈسکس کرتے رہیں گے جس طرح آغاز صاحب ذکر کر رہے تھے کہ ہماری لیڈرشپ بھی ڈسکس کرتی ہے, میٹنگ کرتی ہے, کپڑے جھاڑتی ہے, جس طرح انہوں نے کہا اس پہ تو مجھے شعر بھی وہ یاد آ رہا ہے کہ سر محفل وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں, علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر کرتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے, ابھی تو بات ہو رہی ہے کہ ہم آر وی میکنگ بفول آف آور نیشن, وی آر میکنگ موکری آف آور سیلف ان دی انٹائر ورلڈ, دیٹ ریپیٹڈلی سچ انسیڈنٹس آر ٹیکنگ پلیس اینڈ وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ڈو اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. گرے لسٹ میں نام آ گیا. اور مجھے بات اس کو اس لیے کہ اگر جب تک آپ اس اسٹیپس کو نہیں سمجھائیں گے ناظرین کو, اس وقت تک کہ معاملے کا کوئی سامنے حل نظر آئے گا ناظرین سے, تو آپ بعد میں سمجھائیں گے, پہلے خود سمجھیں گے. جی ہاں, پہلے خود سمجھ لیتے ہیں. پہلے ہمارے ادارے کیا انڈرسٹینڈ کر چکے ہیں, مل کے سمجھتے ہمارے سیاستدان انڈرسٹینڈ کر سمجھتے ہیں لیکن کرتے نہیں ہیں. اب سنیے آپ, جب 20 پوائنٹ کا پھر بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں, آپ کے پاس منصوبہ یہی ہے. امریکہ میں 9/11 کے بعد کوئی کیس نہیں ہوتا, اس لیے کہ انہوں نے ہوم لینڈ سیکیورٹی بنا کے ایک مربوط نظام بنا کے, ان کے خلاف لوگ نہیں ہیں دنیا میں, ان کے خلاف یہ دہشت گرد نہیں ہیں. ہمارے خلاف ہمیں پتہ ہے کہ راہ ہے, ہمارے خلاف ہمیں پتہ ہے کہ دوسرے دشمن ممالک ہیں, ہمارے خلاف ہمیں پتہ ہے کہ اسرائیل ہے, ہمارے خلاف ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے نیوکلیئر ایسٹس کے لوگ پیچھے پڑے ہوئے ہیں, ہمارے خلاف پتہ ہے ہمیں کہ یہ ہائبریڈ وار ہم پر مسلط کی سر گئی. اس پہ میں بات کرتا ہوں, پتہ ہے کہ فورتھ جنریشن وار ہم پر مسلط کی گئی. Absolutely. Are we bloody fools around? Right? That we cannot implement our own plan. سر میں اس پہ بات کرتا ہوں, میں بریک لے لوں اور بریک سے آنے کے بعد ہم اس پر مزید ہم بات کریں گے. چیلنج بہت بڑا ہے اور جتنا بڑا یہ چیلنج تھا اتنی زیادہ اگنورنس ہماری تمام وفاقی صوبائی حکومتیں اور دوسرے تمام ہمارے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنس نے انفارچونیٹلی دکھائی ہیں تمام قربانیوں کے باوجود. 17,000 سے زائد سے پولنگ اسٹیشن ہیں حساس, جس کے حوالے سے الیکشن کمیشن بات کر چکا ہے. سر ان حساس پولنگ اسٹیشن پر کیا ہم سیکیورٹی دے سکتے ہیں؟ اسٹیٹ انہیں پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ اس پر ہم بات کریں گے اس بریک کے بعد. الیکشن ہونا پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے اور بیرونی طاقتیں اور دوسرے شر پسند عناصر یا افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں الیکشن نہ ہو تو یہ میک اور بریک والی صورتحال ہے پاکستان کے لیے. بریک سے آنے کے بعد اس پر مزید ہم گفتگو کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں.
वेलकम बैक व्यूअर्स। और ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे साने मस्तूम के हवाले से। पूरी कौम अश्कबार है, पूरी कौम इस सोग में शरीक है, सिराज साहब के, रसानी साहब की फैमिली के, जिन्होंने नजराना दिया, उन तमाम पाकिस्तानियों के जिन्होंने दहशतगर्दों के सामने हथियार नहीं डाले। और आज जैसे कि आर्मी चीफ ने कहा कि दुश्मन कुव्वतों को तमाम पाकिस्तानी मिलकर शिकस्त देंगे और देना पड़ेगा, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास ऑप्शन नहीं है। सर, मैं इस हवाले से बात करना चाहूँगा, ब्रेक में हम डिस्कस भी कर रहे थे कि बलूचिस्तान का जो पर्सपेक्टिव है, पिछली कई दहाइयों से आप जानते हैं कि वहाँ पर हमारा जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, जो पॉलिटिकल बेस है, वो उतनी तगड़ी नहीं रही एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोविंसेस, जहाँ पे सियासी जमातें जाती हैं, कैंपेन करती हैं, उनका वोट बैंक है, जलसे होते हैं, ये सारा कुछ होता है, उनके पोलिंग एजेंट्स, ये तमाम चीज़ें। आप पिछला इलेक्शन भी उठा के देख लें, 500 वोटों पर उम्मीदवार जीत जाता है, जो कि रिफ्लेक्ट करता है कि वो आपका जो पॉलिटिकल जो सिस्टम है, जो सियासी निज़ाम है, वो कमज़ोर है। वहाँ पर लोग उस तरह कैंपेन भी नहीं करते, वोटर भी उस तरह वोट नहीं डालता उस तंदही से, उस यकजहती से, जैसे दूसरे सूबों में होता है। और फिर ये भी कि एरिया बहुत बड़ा है सर, एक एक ही इलाके में लाखों लोग हैं, लेकिन एरिया बहुत बड़ा है, तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना भी बहुत मुश्किल है। तो ये भी एक पर्सपेक्टिव है। सर, मुझे बताएं, बलूचिस्तान के अंदर आज किस हद तक जिम्मेदार हमारा सियासतदान है, हमारी सियासी हुकूमतें हैं इन तमाम सानियात की? ये जो हुआ, इससे पहले लॉयर शहीद हुए और उससे पहले जो तमाम सानियात हुए, हमारा सियासतदान किस हद तक इसमें जिम्मेदार है और हमारे इदारे किस हद तक जिम्मेदार हैं? क्योंकि ये सवाल बलूची भी उठाता है, ये यहाँ का जर्नलिस्ट भी उठाता है, दूसरे तजियाकार भी उठाते हैं। हाउ डू यू से दिस? इसके दो हिस्सों में इसको देख लें। पहला हिस्सा ये है कि आप जब एक मजमूई तौर पर एक मंसूबा बनाते हैं तो उसमें बहुत सारे इदारे शामिल होते हैं। बलूचिस्तान में दो कलीदी इदारे हैं, सिविल के बहुत सारे इंस्टीट्यूशन और वहाँ इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज की। फ़ौज को सिविल ने रिक्विजिशन किया हुआ है FC की शक्ल में और उसको IS ड्यूटी पर भी, और वो इसलिए किया हुआ है कि जहाँ जहाँ देखें, जहाँ जहाँ पुलिस और लेवीज के बस से बाहर है, वहाँ जो फोर्सेस ज़्यादा मरबूत, मजबूत और ट्रेंड हैं, वो इसको कर सकें। ये जो इस वक्त जंग है दहशतगर्दों के साथ, ये तो आपको इल्म होना चाहिए, और जो इस मामले को जानते हैं, हमें इस चीज़ का इल्म है कि पुलिस वॉज नेवर ट्रेंड टू कॉम्बैट टेररिज्म। एकेडमी में उनको, उनके ट्रेनिंग सेंटर्स में टेररिज्म को कम्बैट करने के लिए अभी ATS वगैरह की ट्रेनिंग देना शुरू की है। सिर्फ ATS की ट्रेनिंग बंदूक उठा के चलना ही टेररिज्म की को ख़त्म करने के लिए काफ़ी नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऑपरेशन से अगर आप टेररिज्म ख़त्म करते होते तो US के पास बहुत बड़ी फौज है अफगानिस्तान में, आपको टेररिज्म का नीस्त तो नाबूद हो जाता, आपको टेररिज्म अगले 10 सदियों के लिए नहीं मिलती। लेकिन ऐसा नहीं होता है। टेररिज्म को एड्रेस करने के लिए एक पैकेज होता है, और मैं बारहा यही दोहरा रहा हूँ कि वो पैकेज जैसा भी हमने बनाया था, आपके प्राइम मिनिस्टर ने, जिसने कि उस पैकेज को इम्प्लीमेंट करवाना था, मोहतरम जनाब नवाज, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उन्होंने 5 साल, हर साल 4 मीटिंग होनी थी। लेकिन सर, सियासी निजाम आपका तो चला नहीं ना। जी जी, नहीं, सियासी निजाम वहाँ पर आपने ये देखा कि वहाँ पर बलूचिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो खत्म होगी, वो अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाई, उसके बाद दूसरी जमात आई, उन्होंने उसको लीड किया। ऐसा मैं उसको करेक्ट कर लूँ, ये वरना ये मामला तशनगी रह जाएगी उधर। वो ये है कि अगर आपने भी नेक्टा का नाम लिया ना, नेक्टा को जिम्मेदार हमने बनाया है कोऑर्डिनेशन के लिए, ठीक। नेक्टा की सरबराही यानी कि प्राइम मिनिस्टर जो है, उन्होंने 4 मीटिंग कॉल करनी थी, 5 सालों में 2 मीटिंग भी कॉल नहीं की, एक एक साल में एक एक मीटिंग कॉल करनी थी, ये उसकी अहमियत थी। फिर टेररिज्म को कंट्रोल करने के लिए आपको फॉरेन पॉलिसी के तहत, आपको उस नेटवर्क को तोड़ने के लिए मुख्तलिफ ममालिक से आपको उसकी हमें लेनी पड़ती है मावनत। हमने उस पर प्राइम मिनिस्टर मोहतरम जो हैं वो फॉरेन मिनिस्टर भी थे 4 साल तक, फिर 1 साल उन्होंने मेहरबानी की, कोई फॉरेन मिनिस्टर लगा दिया। तो कहने का मकसद ये, दिलचस्पी जो ज़्यादातर इदारों में उन्होंने नहीं ली, आपने सारे का सारा मामला फौज के हवाले थोप दिया सर पर, तो ऑपरेशन तो कर रहे हैं ना, वो सिलसिला वो यही है। जी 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 आगा साहब, पुलिस का जो रोल है
वो तो बाकी तमाम सूबों के अंदर भी हमने देखा है कि उस तरह तगड़ी नहीं है। मैं तो आपके पहले सवाल के बाद देखिए, मैं बात दरअसल ये है कि मैं बड़े वसूख से बात कर रहा हूँ कि बाज़ सियासतदान और सियासी कारकुन बलूचिस्तान के अंदर शामिल हैं उन क़ुव्वतों से जो पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज कर रहे हैं। और माफ़ कीजिए, नवाज शरीफ साहब ने ऐसे लोगों को कलीदी पोजीशन पर रखा बलूचिस्तान के अंदर जो बलूचिस्तान से तो मतलब पैसे कमाते थे, बलूचिस्तान के वसाइल को लूटते थे, लेकिन पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं थे। कई दफ़ा ऐसे वाक़यात हुए हैं कि लोगों ने निशानदेही की है कि फला फला जो सियासतदान हैं वो अफगानिस्तान में बैठते हैं, अफगानिस्तान में जाके बातें करते हैं, और ये जुमले तक कह के अगर हम चाहें तो अफगानिस्तान से हमला करा सकते हैं। तो मैं ये अर्ज कर जाऊँ कि जो बलूचिस्तान में इलेक्शन के दौरान ये जो हो रहा है, मैं बड़े यकीन के साथ कह सकता हूँ कि जहाँ बहुत सी इदारों की कमज़ोरियाँ हैं, वहाँ जहाँ उन्होंने उस पर तवज्जो नहीं दी जो उनको देनी चाहिए थी, लेकिन वहाँ इसमें सियासी कारकुन बाज़ सियासी कारकुन और बाज़ सियासतदान जो है ना दुश्मन ममालिक से मिले हुए हैं। तो कोई लेकिन मैं बिलअमूम बात कर रहा हूं कि जब आपका पॉलिटिकल सिस्टम चला ही नहीं, वहां एफसी जो है वो आपकी पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन चला रही है, इदारे स्ट्रॉन्ग नहीं, निजाम उनके पास है, तो फिर धमाके की जिम्मेदारी भी फिर उन्हीं की तरफ जाएंगी ना, सवाल उन्हीं से उठेंगे। जी सर जी, इसी पे मैं तबसरा कर रहा था, मजीद उसको मैं वजाहत कर देता हूँ कि चाहे वो बलूचिस्तान हो या फाटा हो, उस फाटा में भी वही 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान को चलना था। ठीक है, और यहाँ टेररिज्म कोई एक जगह सुकड़ के नहीं पड़ा हुआ है, टेररिज्म पूरे मुल्क में है और मुल्क से बाहर है। अब गोइंग फॉरवर्ड क्विकली मुझे प्रोग्राम वाइंड अप करना है सर। स्टेट अब उन तमाम उम्मीदवारों को कम से कम उन हसास पोलिंग स्टेशन में, कोई 17,000 पोलिंग स्टेशन है, हसास पोलिंग स्टेशन में ज्यादा पंजाब में, सिंध में भी है 5,000-5,500, पंजाब में भी 5,500 है, तो सर क्या हमारी स्टेट, हमारी रियासत जो है और हमारी निगरान हुकूमत मिलके उनको प्रोटेक्शन दे सकते हैं कम से कम इन 10 दिनों में इलेक्शन से? आपने ये सवाल सही वक्त पे सही आदमी से किया है। मैं पाकिस्तान का पहला चीफ सिक्योरिटी एडवाइज़र यूनाइटेड नेशंस में रहा हूँ। ठीक, अब आप सुन लीजिए दो तीन जल्दी वाले पॉइंट्स। हर पोलिंग स्टेशन के जो हसास बताए गए हैं उसकी थ्रेट एंड रिस्क असेसमेंट जो है जल्दी करनी चाहिए, वो पुलिस का काम है, उसको करना चाहिए। ये और बात है कि पुलिस को उसकी पूरी ट्रेनिंग नहीं है, उसको रिफ्रेशर करा के दे दिया जाए। थ्रेट एंड रिस्क असेसमेंट के मुताबिक उसको फिर कहते हैं कि एक मिटिगेशन प्लान बनाया जाता है जिसमें होगी डिप्लॉयमेंट और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के तहत उसको कंट्रोल करने के लिए। लेकिन ये एक मेगा लेवल की बात हम करते करते अब हम सर इस पे बात करेंगे, सर इस पे हम बात करेंगे, मैं प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इशू और आने वाले दिनों में यही एक क्रिटिकल फैक्टर होगा जिसके